Suyash Garg with us, fancy assistant manager as a college. Chose GCC because of the curriculum and the way that everything is designed here. Papers ke saath saath, internship is something which no other colleges were offering. So firstly, I was very surprised ki yahan pe professors nahi the, yahan pe mentors the. Further, when I talked to them, I got to know ki wo industry mein actually kaam kar rahe the, which came to a shocker. I would say internships played a major role in my academic journey. Structured CV. Second was choosing right words. Yes. And third, making it very output driven. सबको जितने भी इवेंट्स हैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए. Don't shy away. I did a lot of internships. I did approximately 10 to 12 internships. वो मेक्सिको का फाउंडर है and I am guiding him call पे and I am 19 years old. So SRCC का जो कंसल्टिंग विंग है वहां पे एक अपॉर्चुनिटी आई फॉर आउटसाइडर्स. उसमें 1000 एप्लीकेंट्स में दे सिलेक्टेड 6 स्टूडेंट्स एंड लकीली I was one of them. You should just put the things that are relevant to the role that you are applying to, and you should have a different CV for different positions that you apply for. Hi everybody, welcome to GCC Podcast. This is Tushar, and today we have a very special guest, Suyash Garg, with us. Suyash has been a rock star. He's an ACCA finalist and has been placed at Cast 24 even before completing his graduation. So welcome, Suyash. Thank you. Talk to us a little bit about your background and what you have been doing so far. Definitely, sir. First of all, thank you for having me, sir. And a little bit about myself. My name is Suyash, as sir said. I am 20 years of age and I'm pursuing BCom honors with ACCA. So I've completed 12 papers so far, one to go. And I got placed in Cast 24 for their FP&A vertical. And I look after the marketing section of it. So the budgeting of the marketing part is what I look after. All the forecasting, the planning and the actualization is that comes under my purview. And my designation over there is assistant manager. So that is a little bit about myself. Fancy assistant manager as a college student. Yes. So Suyash, the course that you're doing is ACCA, yes, which is integrated with BCom. Yes. So I want to understand, what did trigger you to select a course like this? Why did you think GCC was the right option for you? And did you have any background with respect to accounting or finance or any specific interest in accounting? Definitely, sir. So after class 12, I had no idea what I wanted to do. I was that kid jiske ghar pe mummy papa were like ki ab apne future ke bare mein kuch dekh le, aage kya karna hai. I was one of those kinds. Touchwood, I had a friend in my school and his name is Anmol. So he helped me through. He was that kid jisne already 3 saal pehle hi soch raha tha ki usse ACCA karna hai, usse yahan se karna hai. So one random evening we were having a conversation and he dropped ACCA. And I was like, CA to suna hai, ACCA kya hota hai? Then he guided me ki ACCA CA hai UK ka and you can look after this. And I went home and that is one time jab maine seriously research kiya ki mujhe karna kya hai, ACCA kya hota hai. I showed it to my parents loved it. And I typed in best colleges for ACCA in India. And teen naam aaye, Symbiosis, GCEC and Christ. Maine teenon mein apply kiya and touchwood I got teenon mein ho gaya tha mera. So to answer your second question, which was why GCEC, I chose GCEC because of the curriculum and the way that everything is designed here. So papers ke saath saath, internship is something which no other colleges were offering. So the curriculum here was ki 36 months ke practical experience, you have to do it side by side your course. And I wanted to become an ACCA member as soon as possible. So for me, it was very clear ki padhai ke saath saath internship, I don't want to waste 6 years, 3 saal mein karke nikalna hai. So GCEC was the right option for me us samay. And us samay, thankfully, mera interview bhi achha gaya tha and I got in here. So I joined GCC. Good. So Suyash, as you were not from Jaipur, you had to relocate to Jaipur to do this and pursue this course. So what were the initial challenges with you moving, with getting introduced into a new course? Can you talk a little bit more about that? Definitely, sir. So I'm from Lucknow, Uttar Pradesh. And when everything was sorted, ki ab college final ho gaya and joining date aa gayi, ab aapko jana hai, to me and my dad booked the plane tickets, humne backpack kare aur hum aa gaye yahan pe. So I mean, starting days mein the only challenge that I faced was ki this was a new city, so everything was pretty new. Plus मेरे को ज्यादा पता नहीं था जयपुर के बारे में. सो वो भी 1 महीना 2 महीना में आई गॉट फेमिलराइज. प्लस अ लॉट ऑफ न्यू पीपल हियर, सो कॉलेज लाइफ एवरीवन फैंटेसाइजेस अबाउट इट कि मेरी कॉलेज लाइफ ऐसी होनी चाहिए, मेरी कॉलेज लाइफ ऐसी होनी चाहिए, थिंग्स लाइक दैट. बट आई गॉट टर्म्स टू विद इट कि ACCA इज अ प्रोफेशनल डिग्री, कैसे करना है. जो सोचा था मन में कि ऐसा ऐसा होगा, एक्चुअल में कैसा कैसा था. सो आई वुडंट से कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन या बहुत ज्यादा कुछ वैसे हुए, बट इट्स जस्ट दैट न्यू सिटी में आने का, एवरीथिंग इज न्यू, सो अ लिटिल बिट ऑफ दैट. बट क्या वो एक्सपेक्टेशन सही थी कि फन होगा बहुत?
So, कितना फन और कितना मेहनत। I came in prepared कि मुझे CA की तरह पढ़ाई करनी पड़ेगी and I would join a coaching center and ऐसी ऐसी चीज होगी। But when I came and saw कि इतना बड़ा कैंपस है और this is a college, तो I was very surprised because I was like ACCA, CA similar होगा, घर में जाके 16 घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो what have I signed myself up for ऐसे करके। But I was very surprised, I was very happy कि यहाँ पे basketball court है, so much I can play, I was very happy, मतलब उस factor में तो definitely ज़्यादा अच्छा था। So, Suyash, जो कॉलेज है ना वहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि टीचर्स नहीं बोलते, मेंटर्स बोलते हैं, बिकॉज यू अंडरस्टैंड कि यार हमें तुम्हें कुछ पढ़ाना नहीं है, बस गाइड करना है सही चीज के लिए, पर तुम खुद लोगे स्मार्ट बच्चे हो। सो व्हाट डू यू थिंक कि मेंटर्स ने जो किया 3 साल में, ऐसा क्या किया, व्हाट हाउ डिड द मेंटर्स रियली हेल्प यू, एंड अब क्या रियलाइज हो रहा है आफ्टर कंप्लीटिंग कॉलेज कि वो अच्छा था नहीं था क्या था? फर्स्टली आई वाज वेरी सरप्राइज्ड कि यहाँ पे प्रोफेसर्स नहीं थे, यहाँ पे मेंटर्स थे, एंड फर्दर वेन आई टॉक टू देम आई गॉट टू नो कि वो इंडस्ट्री में एक्चुअली काम कर रहे थे, विच केम टू अ शॉकर, क्योंकि मैंने जितने भी देखा है ट्रेडिशनली सारे प्रोफेसर्स होते हैं फुल टाइम कॉलेज में पढ़ा रहे होते हैं, एंड आई मीन इट वॉज लाइक अ ट्रेजर ट्रोव फॉर मी बिकॉज आई यूज टू आस्क देम कि इंडस्ट्री में एक्चुअली चल कर रहा है, क्योंकि वो उसमें काम कर रहे हैं और वही हमें आके पढ़ा रहे हैं, सो दैट वॉज लाइक द बेस्ट थिंग, क्योंकि आई कुड प्लान माई फ्यूचर कि मुझे वॉट आर द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द एम्प्लॉयर्स आउटसाइड इन द एक्चुअल इंडस्ट्री, वो क्या डिमांड कर रहे हैं, और उस हिसाब से हम प्रेपरेशन कर सकते हैं, विच वॉज लवली। एंड टू आंसर योर अदर क्वेश्चन, इट वॉज फॉर मी मेंटर्स वर एवरीथिंग बिकॉज आफ्टर द क्लास यूज टू एंड आई वुड जस्ट हवर इन देयर ऑफिस, आई वुड बी देयर, आई वुड सिट देयर एंड आई वुड टॉक रैंडम थिंग्स कि आज ये पढ़ाया मुझसे हो नहीं रहा है मैम, मुझसे सर ये नहीं हो रहा है, आप गाइड करो कैसे करना है, प्लेसमेंट्स, सो प्लेसमेंट्स वाज वन थिंग व्हिच आई वाज वेरी कंसर्न्ड अबाउट बिकॉज 3 साल के बाद एंड में प्लेसमेंट, यू शुड हैव अ प्लेसमेंट अदरवाइज इट्स नो पॉइंट, सो आई यूज्ड टू आस्क देम कि मैम हाउ शुड आई गेट अ गुड पैकेज, व्हाट इज समथिंग दैट आई कुड प्रिपेयर फॉर अभी से, कुछ सॉफ्ट स्किल्स, कुछ कोर्सेज, तो मैम यूज्ड टू बी लाइक कि टेक इट इजी, आराम से स्टेप बाय स्टेप जो पढ़ा रहे हैं वो करो, प्रिपेयर योरसेल्फ, सो दैट वे आई वाज वेरी लकी कि मेरे पास इतने अच्छे मेंटर्स थे हु नॉट ओनली गाइडेड मी फ्रॉम द एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू बट ऑल्सो फ्रॉम द इंडस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू। सो जो डिग्री तूने किया है, इट्स अ वेरी डिफरेंट डिग्री, दैट इट इज बीकॉम प्लस ACCA, एंड ACCA इज कंसिडर्ड एन इंटरनेशनल पैरेलल ऑफ CA। तो व्हाट डू यू थिंक कि जो ACCA प्रोफेशनल डिग्री है, हाउ डिड इट कंट्रीब्यूट टू योर बीकॉम डिग्री, एंड हाउ डू यू थिंक कि जब तुम कॉलेज से निकले या फिर जॉब के लिए बैठे, तो दोनों क्योंकि तुम्हारे पास थी, तो उससे क्या बेनिफिट हुआ? डेफिनेटली, सो After 12th, I was not clear, जैसे मैंने बताया था कि I was not clear कि मुझे क्या करना है, but I was this much very sure of कि plain BCom, plain BBA से कुछ नहीं होने वाला, कोई hire भी नहीं करने वाला, so it was either CA or ACCA, CMA and things like that, professional courses, and ACCA, I would say the best part about ACCA, it's very flexible, now you can plan your paper कैसे देना है, कितने दिनों में देना है, so ACCA puts a paper every 3 months in front of you. So you can choose if you want to take part in it, nahi lena mat do, which is not the case with CA. CA is very rigorous. Aapko 16 ghante padhai karni hai and wo I knew ki main CA material to nahi hu. Main 16 ghante baith ke nahi pad sakta. But ACCA is something that you can plan accordingly. Aap apne hisab se kar sakte ho. Plus it's a professional degree. So it is valid in 180 plus countries. And that was something which always You know, मेरी क्यूरियोसिटी वहीं पे थी, क्योंकि मुझे अब्रॉड जाने का शौक था कि एक बार बाहर जाना है, मुझे काम करके देखना है कैसे काम करता है, सो दैट इज वाई आई चूज ACCA, क्योंकि मुझे बाहर भी जाना था, फ्लेक्सिबल भी थी एंड CA मुझसे नहीं होने वाला था, तो आई वॉज लाइक लेट्स डू ACCA एंड इसको करके देखता है, सो दैट इज हाउ ACCA, सो टू आंसर योर क्वेश्चन हाउ डिड BCom एंड ACCA कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, they put you on the map is my answer. If you do a plain BCom degree, you are nowhere on the map. But if you have a professional degree side by side your normal degree, it puts you on the map and the employer realizes ki iska na potential hai, isne do degrees saath mein kari hai, ek professional degree. So that improves your value. So that is my answer to it. So Suyash, I think ek jo sabse bada contributing factor hai na college mein, wo ye hai ki tum practical experience bhi saath saath karte rehte ho. And it is a compulsory part of your entire college journey. So how do you think internships have helped? And how did you decide ki mujhe kya kya internship karni hai ya kya kya projects karne hai in these 3 years? I would say internships played a major role in my academic journey because bookish knowledge is something that you can get, but jab tak practical us cheez ka nahi milega, koi fayda nahi us knowledge ka. So I was very clear ki the reason why I came to GCC was ki PR bhi saath mein 36 months ka mujhe karna hi karna hai. So from day one I was looking for an internship ki mujhe internship karni hai. So luckily I got an internship under my director only, which is Mr. Paresh Gupta, so I'm very thankful for that.
And I did a lot of internships. So first year, after my first internship with Paresh Sir was over, I did approximately 10 to 12 internships. Because I used to just fill in forms for every internship that used to come. That means you were very rich. No. Nothing like that, sir. It was like, mujhe interviews dena itna pasand tha ki at one point of time, I had answers framed in my mind. Ki, which is good. Aap question poochho, main aapka answer mere paas rahe gaya. Yes. So, एक चीज और भी थी कि मुझे पता नहीं था कि मुझे नीश क्या पकड़ना है तो टू फोकस ऑन दैट मैंने बेसिकली हर एक इंटर्नशिप में अप्लाई किया कंटेंट राइटिंग से लेके रिसर्च इंटर्नशिप से लेके मार्केटिंग इंटर्नशिप से लेके सेल्स इंटर्नशिप से लेके मैंने सब कुछ अप्लाई किया आई यूज टू गो टू द इंटरव्यू आई यूज टू सी कि व्हाट आर देयर एक्सपेक्टेशंस एंड इफ आई कैन डू दैट और नॉट आई यूज टू से कि हां आई वुड जॉइन आई यूज टू कम बैक एंड देन आई यूज टू राइट कि सॉरी ये नहीं हो पाएगा मेरे एग्जाम्स आ रहे हैं समथिंग लाइक दैट सो इंटर्नशिप्स में एंड द फॉर एग्जाम्पल मैंने क्यूबिट कैपिटल ज्वाइन करी थी विच वॉज अ वीसी इंटर्नशिप एंड आई एम ब्लेस्ड कि मैंने वो इंटर्नशिप ज्वाइन करी मैंने इतने फाउंडर्स से वहां बात करी है इतना इंटरनेशनल मेरे को होराइजन उन्होंने दिया है आई यूज टू सो माई रोल वॉज देयर वॉज की एक बिजनेस आया मुझे उसकी पिच डेक बनाने में हेल्प करनी है ताकि वो इन्वेस्टर्स को जब रीच आउट करे तो उसे फंडिंग मिल जाए करेक्ट तो उसके बिजनेस को एनालाइज करने से लेके एक 21 स्लाइडर पीपीटी पे बनाना इज वाज समथिंग दैट आई वाज असाइंड ऑफ एंड एक बंदा वो मेक्सिको का फाउंडर है एंड आई एम गाइडिंग हिम कॉल पे एंड आई एम 19 इयर्स ओल्ड आई वाज सो हैप्पी कि मैं ये सब कर पा रहा हूँ इतने सारे कनेक्शंस बन रहे हैं सो इंटर्नशिप शुड बी अ मस्ट मतलब इफ यू इवन इफ यू डूइंग अ बीकॉम प्लेन डिग्री यू शुड गो फॉर एन इंटर्नशिप आई डिड सेवरल प्रोजेक्ट्स आई डिड अ प्रोजेक्ट विद एसआरसीसी आई ऑलवेज वांटेड टू गेट इनटू कंसल्टिंग सो एसआरसीसी का जो कंसल्टिंग विंग है वहां पे एक अपॉर्चुनिटी आई फॉर आउटसाइडर्स सो आई अप्लाइड थ्रू इट उसमें 1000 एप्लीकेंट्स में दे सिलेक्टेड 6 स्टूडेंट्स एंड लकीली आई वाज वन ऑफ देम तो उसमें हमने डुओलिंगो के साथ एक कंसल्टिंग केस स्टडी करी थी फॉर देयर इंग्लिश टेस्ट कि वो मार्केट में कैसे परफॉर्म कर रहे हैं एंड हाउ कुड दे इंप्रूव देमसेल्व्स सो I interacted with a lot of SRCC students, LSR students, and that was an eye-opener for me to talk to such management level pe jitne log baithe hue the, understand their business, jo ki main already Qubit mein kar raha tha, and then research karna. So that was something. So I would say internships play a major, major role. I did a lot of internships. I am all about internships. Maine international internship bhi kari. So I did this internship based out of London, jo content writing ki thi. I had this flair of writing and speaking. So I always wanted to do something in that. And maine wahan pe 3-4 mahine kari. I earned in dollars. I was very happy. Toh matlab bahut acha experience raha. And internship is something that everyone should focus upon in their college lives. So Suyash, you did a project, as you mentioned, with SRCC students. Ji. So when working with top students, SRCC is considered the top college in the country. What did you observe? How are you different from them? Do you consider कि वो ज़्यादा अच्छे थे या फिर तुम्हें उनसे कुछ अलग सीखने को मिला या फिर लगा तुम्हें कि यार ये तो normal students हैं, I am better than them. So the experience was very nice. SRC students are of course very intelligent, but the thing was when we were working together, it was nothing extraordinary or out of the park. It was just that they worked hard to reach where they are right now, and we were compensating that with the edge of ACCA. So उन्होंने पहले मेहनत करी थी to reach where they are, and अभी हम मेहनत कर रहे थे ACCA के साथ so that कि हम same point पे पहुंच पाएं. And the interaction was lovely. They had so much of knowledge because since they are SRCC students, they also strive for excellence in everything that they do. So they were also included in a lot of internships and extracurricular projects. And so was I in my college life. Because achhi placement chahiye thi, achha karna tha. So it was nothing over the top. But it's just like ki unke paas ek name attached tha SRCC ka, and I was compensating it with the ACCA tag around it. All right, so, yeah. So, Suyash, तीन साल मिलते हैं जैसे जीसीसी में इंटर्नशिप करने के लिए, तो तुमने कैसे प्लान किया कि यार मुझे कैसे तीन साल यूटिलाइज करना है और किस किस तरह का एक्सपोजर लेना है? So, मैंने ये सोचा था कि इनिशियल के जो तीन चार महीने होंगे उसमें आई वुड डीप डाइव इनटू अ लॉट ऑफ इंटर्नशिप्स टू फिगर आउट कि कौन सी इंटर्नशिप कौन सा डोमेन मुझे सूट कर रहा है। मैंने फाइनेंस की इंटर्नशिप्स करी थी, कंटेंट राइटिंग की इंटर्नशिप्स करी थी, और फिर मुझे ये समझ में आ गया था ये करके कि मुझे फाइनेंस में जाना है, अकाउंटिंग इज नॉट माय थिंग, एंड द आयरनी इज कि जो डिग्री मैं कर रहा था वो अकाउंटिंग और फाइनेंस की ही थी, तो दैट इज व्हाट आई फिगर्ड आउट ऑफ द इंटर्नशिप्स, प्लस मैंने जितनी भी इंटर्नशिप करी दैट वर आई डिवाइडेड देम इन सच अ वे कि मुझे मेरे पीआर ऑब्जेक्टिव्स भी कंप्लीट होते रहे उसके साथ, क्योंकि 36 मंथ्स इज नॉट द ओनली फैक्टर, आपको 9 ऑब्जेक्टिव्स भी पूरे करने हैं, एंड सो आई डिड माय फर्स्ट इंटर्नशिप विद परेश सर व्हिच वाज ऑल अबाउट मेकिंग पिच डेक्स व्हिच वाज विद न्यूयॉर्क एंजल्स आल्सो सो आई यूज्ड टू गो विद हिम टू आई विल टेल यू दिस फनी इंसिडेंट व्हाट हैपेंड वी वेंट टू द सेक्रेटेरिएट एंड हमारी एक मीटिंग थी वहां पे एंड
मतलब आई हैव नेवर बीन टू अ गवर्नमेंट बिल्डिंग ऐसे पहले, गवर्नमेंट ऑफिस ऐसे. सो इट वॉज सच अ न्यू एक्सपीरियंस फॉर मी कि प्रॉपर हमारी चेकिंग हो रही है सिक्योरिटी सिक्योरिटी से. सो आई मीन, सो मेरा कहने का मतलब यह कि हम लोगों ने ऑफिशियल से लेके मैनेजमेंट से बात करी. सो ऑल द कम्युनिकेशन स्किल्स दैट यू नीड फॉर योर पीईआर और मैनेजमेंट स्टेक होल्डर्स के साथ जैसा भी होता है, दैट इज समथिंग दैट आई लर्न फ्रॉम देयर. उसके बाद क्यूबिट, आई ज्वाइन क्यूबिट विच इज अ वीसी फर्म. उसमें ऑल द फाइनेंसेस, द फाइनेंशियल मॉडलिंग वाली चीज, ऑल्दो उन्होंने मुझे कोरली उस चीज में नहीं डाला था, बट दैट इज समथिंग दैट आई वाज वेरी ईगर अपॉन. सो आई यूज्ड टू गेट ऑल द फाइनेंशियल मॉडल्स एंड आई यूज्ड टू स्टडी देम कि अच्छा इसमें क्या बता रहे हैं. उसमें से थोड़ा बहुत जो भी समझ में आता था वो ठीक है, मतलब मेजरली कुछ मुझे समझ में नहीं आता था, बट उसने मेरा पीआर फुलफिल किया. करेक्ट. ओके, सो इंटर्नशिप में, अब जैसे क्यूबिट में एक मेरा बहुत ही मेजर मैसअप हुआ था कि मुझे ना एक इन्वेस्टर को बीसीसी में रखना था मेल भेजते वक्त, क्योंकि मुझे स्टार्टअप फाउंडर को नहीं बताना था कि मैंने ना इसको भी भेजा है, और मैंने 15 लोगों को भेजनी थी वो मेल, और मैंने 15 के 15 को बीसीसी की जगह सीसी में रख दिया था. और मुझे इतनी डांट पड़ी थी उस चीज को लेकर. सो I am telling you this इसलिए क्योंकि internship पे when you make mistakes you get to learn from the experiences. Plus वो भी सिखाते हैं कि they know कि you are an 18-19 year old kid and तुम गलतियां करोगे. But उसके बाद से मैं जब भी मेल भेजता हूँ मैं देख लेता हूँ दो बार कि CC है कि BCC है. So a lot of learnings. Plus I also interned at LLA. So LLA was something which I wanted to develop my communication skills at, and that is a major in your interviews plus in your peer objectives. So वहाँ के stakeholder management and communication skills is something that I learned in LLA. I made a lot of videos on finance. So मेरी knowledge भी बढ़ी उस चीज़ से. So that is how I planned कि एक साल ऐसे करना है, 6 महीने ऐसे करना है, keeping in mind कि मेरे professional papers भी आ रहे हैं, तो सब कुछ साथ में चलता रहे. जैसे LLA में मुझे हफ्ते में एक बार जाना पड़ता था to record all of the videos, and बाकी सारा काम मैं घर से कर लेता था. So that was a lighter internship which I kept for my professional papers कि उस समय मैं स्टडीज पे ज्यादा फोकस कर पाऊं और इंटर्नशिप ही थोड़ी लाइट रह पाए कि वो पूरा ढंग से प्लान हो जाए कि एग्जैक्टली ज्यादा टाइम है कब कम टाइम. जी जी. एंड स्टार्टिंग के जो 2 साल थे उसमें आई डिड कोर इंटर्नशिप जहां पे मुझे बाहर जाना पड़े, जिससे आई कुड लर्न द वैल्यूज व्हाइल बीइंग देयर. सो सीएश, यू आर वर्किंग एट कास्ट 24 एंड देयर इज अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी दैट आई नो कि company came to give in certain amount of package but you got double that package. Yes. So kya tune magic kara interview mein ya fir what do you think was a magic done in the last 3 years that you could get a package which was above average package for any ACCA student in the country? So the only thing that comes to my mind when you ask me that question is all the interviews that I gave in. So I told you ki maine bahut sari internships kari, maine bahut sari interviews diye. So I think I was so well prepared कि before you could ask me that question, I knew the answer. मेरे को वो पता था. You'd ask me, give a brief about yourself. मेरे को रट गया था उस पॉइंट तक कि मैंने क्या क्या किया है. So I would be so fluent क्योंकि मैं already 15-20 interviews उससे पहले दे चुका हूँ. तो the nervousness factor that comes into when you're giving an interview, वो मेरे अंदर नहीं था. I was very confident. I was smiling. I was not fidgeting. So I think that is something that found जो interviewer को दिखा होगा कि मतलब ये थोड़ा सा confident है. Plus when they said कि हम आपको इतना ही package दे पाएंगे, I asked for twice the more. So for example, if they were offering me, let's say 5 lakhs, I asked for 15 lakhs. कि मुझे 15 lakh चाहिए and I wouldn't budge below. So फिर वो पूछते हैं कि what do you think you have done कि हम तुम्हें 15 LPA दें. So to that, I had a lot of answers prepared. कि sir, the best thing that I put to use was the names that was attached in my CV. So since I worked at a project with SRCC, सबसे पहले मैंने वो बोला कि I worked with SRCC. That was a key point. Then I worked with LLA, which is, by the way, the best finance channel for India 2023. So I told them ki maine kaise change lekar aaya ki I've reached out to so many people, I've spread finance knowledge and I am very well versed with it. Plus all of the interviews, all of the internships that I've done, all of the soft skills that have been developed college curriculum se, all of the academics that I've done is something which makes me stand out by my competition. And that is something that I would like to leverage upon. And that is something which they were very impressed with. Ki I was clear, concise, and I was confident. So I think that is something that helped me get that package. But that interview process is a function of a lot of things. जी. कि यार एक पार्ट होगा academics का, कि academically तुम कितने strong हो, तुम्हें basics पता ही नहीं पता. जी. Second part is कि तुम्हारी soft skill कैसी है. And third part is कि तुम्हारी technical hard skill कैसी है. Yes. So what do you think was your base at that time in academics, soft skill and hard skills? And क्या किया था तुमने इन तीनों को डेवलप करने के लिए? डन. सो हमारा इंटरव्यू भी एक राउंड नहीं हुआ था, 3-4 राउंड हुए थे हमारे इंटरव्यू के. द फर्स्ट राउंड वाज अ बेसिक गेट टू नो राउंड, जिसमें दे वर ग्रिलिंग मी बाय माय सीवी कि दे वर आस्किंग मी कि इस कंपनी में क्या किया, ऐसा क्यों किया,
जो अगर मैंने लिखा है कि आई गेन्ड फॉर एग्जाम्पल एलएलए में आई गेन्ड किस बारे में वीडियोस बनाए, मेरे को वीडियो दिखा, दे वांटेड टू क्रॉस चेक एंड सी कि मैंने जो लिखा है वो सही है कि नहीं है. सो मैंने किया हुआ था तो आई शोड देम दैट वीडियो. फिर उन्होंने मुझसे उस वीडियो में से क्वेश्चन पूछा कि तूने ये बताया तो ऐसा क्यों है. फॉर एग्जाम्पल आई डिड एन एफएनओ इंटर्नशिप, सो दे आस्क्ड मी कि उस समय ईरान और उसका वॉर का वाला सीन चल रहा था कुछ, तो दे आस्क्ड मी कि व्हाट डू यू थिंक सो यश अभी मार्केट्स में क्या होने वाला है, तू एफएनओ में कैसे ट्रेड करता है, उसके बाद व्हाट डू यू थिंक अबाउट द रेजिस्टेंस, आज ये लाइन रेजिस्टेंस क्रॉस कर चुके तो अब तुझे लगता है वो ऊपर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा. दे इवन आस्क्ड मी कि तू अपना फोन निकाल, मार्केट खोल और मुझे बता कि तेरा एनालिसिस क्या है. सो दैट इज समथिंग, मतलब दे वॉन्ट टू सी ही जो मैंने लिखा है वो मैं मीन करता हूँ कि नहीं, या फिर वो सिर्फ ऐसे दिखाने के लिए लिखा हुआ है. So actually they got into कि भाई कितना आता है बंदे को. अब मैंने SRCC लिखा है तो they wanted to know कि किस टीचर ने मुझे को साथ में गाइड किया, या फिर मैंने किस बंदे से Duolingo में बात करी टू गेट टू नो ऑल ऑफ दिस नॉलेज. सो उसमें यू गेट टू नो कि बंदा सच बोल रहा है कि झूठ बोल रहा है. वेरी ट्रू. सो इफ यू हैव दैट नॉलेज यू से राइट, आपने मुझसे पूछा मैं तुरंत बता दिया, तो यू नो कि बंदे ने किया हुआ ये चीज. सो दैट वाज द फर्स्ट राउंड. द सेकंड राउंड वाज एचआर राउंड. नाउ आई लव एचआर राउंड. उसमें दे आस्क यू कि वुड यू रादर वर्क विद अ टॉक्सिक बॉस जिसमें करियर ग्रोथ अच्छी हो, या फिर वुड यू रादर वर्क विद अ गुड बॉस जिसमें करियर ग्रोथ कम हो. आई लव दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस. सो आई थिंक आई एस्ड इन दिस राउंड कि रैंडम एचआर क्वेश्चंस जो होते हैं वो थे. फिर देयर वाज अ टेक्निकल राउंड. अब टेक्निकल राउंड वाज समथिंग व्हिच वाज रिलेटेड टू प्योरली अकाउंटिंग एंड आई वाज नेवर द वेरी स्टूडियस किड. मैं मतलब भर का पढ़ लेता था कि मैं पास हो जाऊं, मेरे ACCA पेपर क्लियर हो जाए एंड आई वाज हैप्पी विद दैट. तो उन्होंने मुझसे पूछा एंड लकीली जो उन्होंने मुझसे पूछा वाज समथिंग दैट आई जो मैंने पहले इंटर्नशिप में कर रखा हो या फिर आई वाज वेरी इंटरेस्टेड इन. सो आई वाज एबल टू आंसर देम विदाउट हेजिटेटिंग. Now the interviewer was also from Jaipur. So I tried to make a bond ki are aap bhi Jaipur se ho, main bhi Jaipur se hi hu. Aapne is CA firm se, so he was a CA. Aapne is CA firm se kya, main usse bagal mein hi kaam karta tha. But the interviewer was very tough. He wasn't giving me any laughs or anything. So I knew ki this was a serious round and isme to sirf answer se hi I could clear it. So clear concise answers. Agar nahi bhi aata to I used to tell him ki sir sorry I don't know the answer to this question and I would come prepare. आप मुझसे आई कैन आंसर यू एट द लास्ट ऑफ द इंटरव्यू और ऐसा. आई थिंक व्हाट हेल्प मी इन दैट राउंड वाज आफ्टर द इंटरव्यू गॉट फिनिश्ड आई आस्क्ड हिम कि हाउ व्हाट आर द थिंग्स दैट आई कैन डू टू इंप्रूव माय सेल्फ. सो आई थिंक ही रियली लाइक दैट कि मेरा इंटेंशन खाली इस इंटरव्यू तक ही नहीं था, वो आगे तक के लिए भी था कि अगर यहाँ नहीं होता है तो मैं इंप्रूव करके कैसे आगे कर सकता हूँ. सो दोज वर ऑल ऑफ द राउंड्स दैट हैपेंड एंड दैट इज हाउ आई is the interviews. So Suyash, one other thing which I think is very crucial when you come at GCEC is ki starting se log bolte networking karo ji. And the objective also of going to internships was networking. Exactly. So what do you think, how did you network, did you have any thought process, and how did you use different tools, let's say LinkedIn ya fir meetings mein jab ja rahe ho, internships pe jab ja rahe ho, so how did you network and how did you extract the value out of that? Definitely. So I think when I joined the college, there was this personality development 1 month zenith that happens in our college, and up to 3 months ka kar diya, which is very good by the way. So usme Paresh sir, who's the director of a college, helps you understand all of the soft skills that are required for your internship. So basically us 1 month aapko internship ki taiyari karwate hain ki how to present yourself, kya kya soft skills hai jo aani chahiye, which mujhe ye sari cheeze bahut pasand thi and I did it by heart. So the one thing that he said which stayed by me till this date is ki networking is something that you should always do. Agar tumhare industry mein networks hai, you can easily switch a job dhoondni hai, everything comes down to ki tum kisi ko jante ho ki nahi jante ho. So for that LinkedIn was the first place that I started with. At one point of time it was so dangerous ki mera screen time 3-3 ghante ka LinkedIn pe dikhne lag gaya tha. I used to know people jinse main mila nahi, par mujhe unke naam yaad the, mujhe ye pata tha ki wo kaun se college mein kya kya cheeze kar rahe hain, and that gave a sense of FOMO so bad ki mujhe ye pata tha ki wo SRCC mein hai ya wo CA kar raha hai aur wo itna kar chuka hai, where am I standing. So that LinkedIn is very dangerous. If you take it the right way then it's good, otherwise stay away from LinkedIn. So इतने अकॉम्प्लिश लोग हैं, ACCA, CMA, CS, CA सब कुछ कर रखा है एक बंदे ने, तो मेरे को बहुत ही गंदा फॉर्म होता था कि मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा हूँ. तो वहां से फिर इंटर्नशिप्स एंड नेटवर्किंग वाज समथिंग दैट आई गॉट ऑन टू, एंड द वन थिंग दैट आई मेड श्योर वाज कि आई अटेंड एवरी इवेंट एंड एवरी सेशन दैट द कॉलेज ऑर्गेनाइजेस. सो जितने भी जयपुर में इवेंट्स हुए आई थिंक 95% इवेंट्स में आई वॉज देयर. सो दैट इज हाउ आई गॉट 3 ऑफ माई इंटर्नशिप्स एक्चुअली. LLA जो कि फाइनेंस कॉन्टेंट क्रिएटर वाली मेरी इंटर्नशिप थी, आई got it from there because I networked my way into an event jahan pe wo log as a host aaye hue the, they were explaining something related to grow
जो ग्रो ऐप है एंड देन आई रीच आउट टू देम उसी इवेंट में एंड देन आई गॉट द अपॉर्चुनिटी सो आई कन्वर्टेड दैट सो नेटवर्किंग हैज ऑलवेज बीन द की पार्ट ऑफ माई जर्नी एंड आई वुड रिकमेंड एवरी वन की नाउ नेटवर्किंग करने के भी कई सारे तरीके हैं यू कैन जस्ट ब्लंटली शो अप सामने को पता चल जाता है कि आपको कुछ काम है इसीलिए आप नेटवर्क करने आए हो और यू कुड जस्ट स्टार्ट बाय कॉम्प्लीमेंटिंग देम कि इट वाज अ वेरी नाइस सेशन आई लव्ड इट एंड देन इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड एक्सचेंज नंबर्स थिंग्स लाइक दैट रीच आउट टू देम once a week, once a month or something like that and then build a connection, meet over a cup of coffee or something and then do things. So that is how I did it and it helped me a lot. Majority students जो होते हैं ना उनको ये इशू होता है कि यार I'm an introvert या फिर मुझे मैं उससे क्या बात करूँ जाके या फिर मैं क्या बोलूँ उस बंदे को जाके. जी जी. What do you think you would suggest them कि क्या करना चाहिए उनको to network? I would say before networking just think कि मैं इस पर्टिकुलर बंदे से दोबारा मिलने वाला हूँ या नहीं मिलने वाला हूँ. आई मीन इंस्टेड ऑफ थिंकिंग इफ यू डोंट आस्क द आंसर इज गोना बी 100% नो. करेक्ट. एंड इफ यू आस्क देयर इज अ प्रोबेबिलिटी एंड दैट इज द प्रोबेबिलिटी दैट यू शुड बैंक अपॉन एंड दैट इज व्हाट आई डिड. सो अगर आप पूछोगे ही नहीं तो आंसर हमेशा मना ही नहीं ही रहेगा. एंड आई ऑलवेज यूज टू आस्क बी दैट बेशरम दैट यू सी जो एक बंदा आपके जानने वाले में होता है बी दैट बेशरम आस्क की there was this Ashneer Grover came to Jaipur for this session in Jaipur for startups and I was there. So I got a chance to ask a question to him and I asked, sir, can I intern under you? And everyone started laughing mere bagal mein. But he said no. So mujhe pata chalega ki mujhe yahan nahi milega. But he said ki tu acha mail kar main dekhta hu. Although mujhe wo internship nahi mili but अगर मैं पूछता ही नहीं तो मुझे पता ही नहीं चलता. True. और ऐसे पूछते पूछते मुझे कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज है जो मिल गई. सो दैट वुड बी माय आंसर. एक्सट्रोवर्ट इंट्रोवर्ट वो पर्सनल चीज होती है बट व्हेन यू कम टू योर कॉर्पोरेट लाइफ यू शुड ऑलवेज आस्क एंड वंस यू स्टार्ट टॉकिंग तभी धीरे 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 करते करते यू गेट इन टू दैट जोन एंड फिर देयर इज नो इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट देयर इज जस्ट यू. तो करेक्ट. दैट वुड बी माय आंसर. वेरी वेल आंसर्ड. एज यू मेंशनड लिंक्डइन भी तूने बहुत एक्टिवली परस्यू किया एंड बहुत तंग किया लोगों को लिंक्डइन पे. सो हाउ डिड यू यूज द पावर ऑफ लिंक्डइन एंड व्हाट बेनिफिट डिड that drive? Definitely. Sir, so पहले मैंने अपनी एक profile create करी थी कि मतलब if I am reaching out to someone, the first thing that person would do is check out my profile कि बंदे में बंदे ने क्या क्या किया. So my profile should be that good कि बंदा जब देखे तो he'd be impressed or she'd be impressed कि अच्छा let's talk to them. क्या पता कुछ अच्छा निकल जाए. So I with the help of all the internships, all the guidance that I took from my mentors, I made my LinkedIn very strong. I used to post all of my achievements, all that I was doing, all that I was learning while my college was going on and all of the courses, extra courses that I was getting into plus whatever I think. So I had a lot of posts in my LinkedIn which were very nice. Plus I built my LinkedIn profile like a working professional that I am not a 19-year-old kid who's in a college. I'm a 19-year-old professional who is striving out for more opportunities. Which is good. Yes. So that is what I did and I reached out to a hell lot of HRs. जितने भी HR मुझे दिख रहे थे मैं सब connect, request, personalized request. Hi ma'am, just wanted to introduce myself. This is Suresh. मैं ये कर रहा हूँ. If you find any opportunity that is relevant to me, please feel free to reach out to me. Here's my number and hope you have a nice day. उसमें से if I send 200, 300 messages, उसमें से luckily मुझे 150, 160 के तो आ ही जाते थे. बहुत ही बढ़िया. Good. Yes. Plus, I used to cold mail. So, I think अभी तो बहुत सारे AI softwares आ गए हैं जहाँ पे you can easily take out any HR's mail ID. And I used to, जैसे मुझे Zomato और Swiggy में हमेशा से एक बार internship करनी थी. So, I drafted out a very cheeky mail for them with a very, उसमें काफी सारे puns थे and things like that. I reached out to a lot of HR's. उसमें से मुझे 3 HR ने भेजा कि this is a very good application. We are sending it to the HR team. And if they consider it, they'll call you back. Now, the thing is, until and unless you have a referral in Zomato or Swiggy, you don't get a chance to interview. So that is where I lagged on. But cold mails and creating quality posts, whatever you're learning, updating your ecosystem, ki maine ye achieve kiya hai, to koi bhi usme se jo job dene ka dhoond raha hoga, he would reach out to you. Ki achha, ye cheez mere se align ho rahi hai, to tu, why don't you join me? Or we could talk about things. Correct. So that is what I learned from my internship. कि काफी सारे लोग जो आते थे, they would tell कि सर मैंने ये सारा सीखा. तो वो practically face to face networking करते थे. और मैं LinkedIn पे online networking करता था. So that is my key takeaway from LinkedIn. So Suresh, how did you make your resume for a finance job at Cast24 in the department of FP&A? Sure, sir. So my resume. So I've seen a lot of. I was the chief placement officer for GCEC. So I got a lot of resumes to my mail IDs.
जिससे मैं बाकी सबकी रेफरेंस के लिए या थिंग्स लाइक दैट. सो आई रिव्यूड अ लॉट ऑफ रेज्यूमेस. सो इतने रेज्यूमे देखे थे एक पॉइंट ऑफ व्यू पे कि आई कुड लुक फ्रॉम एन एचआर पॉइंट ऑफ व्यू कि कौन सा रेज्यूमे अच्छा लग रहा है, कौन सा अच्छा नहीं लग रहा है. सो what a lot of students do is they attach their photo, usme wo skills mein Microsoft likh denge and then they would rate themselves 8 out of 10 or 4 stars out of 5 stars. Now that is something, or they would make a very, what do you say, colorful resume. That is something that the HR hates, because I'll tell you this thing ki jitne bhi bade corporates hote hain, when you apply, when you send your resume, they take a print out aur unke yahan pe xerox hota hai. To aap kitne bhi colors bhar lo, wo black and white resume nikalne wala hai wahan pe. तो यू शुड ऑलवेज हैव अ वेरी डिसेंट एंड जो भी आपने किया है जस्ट राइट स्ट्रेट टू द पॉइंट्स. सो व्हाट आई डिड वाज आई सर्च फॉर द बेस्ट इंस्टीट्यूट्स व्हिच वाज आईएम कलकत्ता एंड एसआरसीसी. मैंने वहां पे कनेक्शंस बना रखे थे थ्रू लिंक्डइन. सो आई आस्क्ड देम कि तू मुझे अपने कॉलेज का सीवी का वो फॉर्मेट दे दो. तो दे वर लाइक कि हम नहीं भेज सकते, बट विद अ लिटिल बिट ऑफ हियर एंड देयर दे सेंट मी. फिर आई डिड अ कंपाइलेशन ऑफ बोथ कि दोनों मिला के एक रेज्यूमे बनाया एंड उसमें दे वर लाइक उनके रेज्यूमेस आर समथिंग एल्स. उसमें आपको सांस लेने की भी जगह नहीं मिलेगी, उसमें सीवीज इतने भरे हुए होते हैं. एंड सिंस यू आर फ्रॉम एसआरसीसी, आई थिंक यू आपको तो पता ही है. करेक्ट. तो आई फॉलोड द सेम पैटर्न. आई चोज वेरी पावरफुल वर्ब्स, वेरी पावरफुल नाउन्स, स्पीयर हेडेड दिस प्रोग्राम और कोलैबोरेटेड विद दिस मच ऑफ पीपल, ऑर्गेनाइज्ड दिस, ऑर्गेनिक ग्रोथ कराई, इतनी चीजों की. वेरी पावरफुल वर्ब्स. एंड आई व्हाट आई डिड डिफरेंट वाज कि सब वेरी ओपन एंडेड चीजें लिख के छोड़ देता है. आई पुट एआई टू द यूज. सो आई यूज चैट जीपीटी इन कंप्लीटली मेकिंग माय रेज्यूमे. मुझे मैंने जो किया, मैं चैट जीपीटी में लिखता था कि इसको इतने वर्ड्स में पावरफुल वर्ब्स और नाउन्स के साथ मुझे करके दे दो. वहां से उसको उठा के मैंने अपने सीवी में डाल दिया. फिर जो उसमें की पॉइंट्स जो होते थे मैं उसको बोल्ड कर देता था. एंड आई यूज टू पुट एवरीथिंग इन नंबर्स. फॉर एग्जांपल, अगर मैंने कोई चीज अचीव किया तो मैंने 10% से वो चीज अचीव करी है. या फिर मैंने कोई, जैसे एलएलए के वीडियोस में मेरे इतने व्यूज आए तो 100K+ views, 120K+ views. तो इफ यू क्वांटिफाई समथिंग एंड सामने वाला जब पड़ेगा तो उसे ज्यादा अच्छी पिक्चर मिलती है. Correct. कि अच्छा तुमने ये किया. Correct. तो राधर देन अ जनरल स्टेटमेंट, समथिंग विच इज वेरी पेक्यूलियर एंड टू द पॉइंट हेल्प्स यू और सामने वाले को भी अच्छे से पता चलता है कि आपने वो क्या चीजें करी. सो नथिंग इन जनरल, मैंने अपनी फोटो वोटो नहीं लगाई थी कुछ भी. आई जस्ट रोट माय प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस, सीजीपीए, क्या क्या किया था. And chose a very good CV format from IIM Calcutta and SRCC. So that is it. And मैंने बहुत ही powerful words choose किए थे, बड़े concise and बड़े professional tone में. So that is the only thing that I did. But good. Three things that you did was a very good structured CV. Second was choosing right words. Yes. And third, making it very output driven. कि इतना yes. काम किया तो उससे इतना output आया. सामने वाले interviewer को आपकी photo देख के resume में कुछ करना नहीं है. So that space could be utilized for you कि आपने ये competition में ये जीता. Correct. Which would rather help you in getting a job rather than your picture. But specifically also talk about कि यार अगर मुझे finance में job चाहिए तो मेरे CV में क्या वो ingredients होने चाहिए, क्या करा होना चाहिए मैंने कि वो finance वाली company मेरा CV उठाएगी. क्या कोई course होगा, कोई competition होगा, कोई project होना चाहिए जो finance से related हो कि वो मेरा CV उठाए. Okay, so to answer this question, मैंने 15 internships करी थी. तो I can't put all 15 internships in a जो सीवी के अंदर मैं 15 इंटर्नशिप्स नहीं डाल सकता लगातार. सो इफ आई एम, मैंने कास्ट 24 में अप्लाई किया, इट वाज इन अ फाइनेंस पोजीशन. सो मैंने जो फाइनेंस रिलेटेड मेरी इंटर्नशिप्स थी मैंने खाली वही पुट इन करी. समथिंग दैट वुड पुट मी, सो यू हैव टू लुक इट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ द एचआर, क्योंकि आपको रेज्यूमे एचआर ही उठाएगा. तो रोल एफपीएनए का है. एंड अगर आपने मार्केटिंग की इंटर्नशिप डाली होगी तो कोई रेलेवेंसी नहीं है वहां. तो ऑल ऑफ द कोर्सेज, अगर एक्सेल का कोर्स किया तो फाइनेंस एंड एक्सेल गोज हैंड इन हैंड. एडवांस एक्सेल आपको आती है, यू हैव डन अ कोर्स, यू राइट देयर कि मैंने एक्सेल किया. इफ यू हैव डन अ फाइनेंस इंटर्नशिप, आपने एफएनओ में ट्रेड किया है एंड आपने आपने जो एसी से में पढ़ा है आपने उसमें रैंक लेके आयो, सपोज कोई रैंक लेके आया, तो पुट इट देयर, पुट इट आउट देयर. सो दैट वुड हेल्प यू गेट प्लेस्ड. I mean, you should just put the things that are relevant to the role that you are applying to. And you should have a different CV for different positions that you apply forward. Correct. अगर आप marketing role में जा रहे हो तो put all marketing slot. फिर आप finance का डालोगे तो interviewer ही बोलेगा कि आपने किया finance का, आप आई marketing के लिए, तो that doesn't make sense. So you need to tailor down your CV for the role that you are doing. And that is how I went about for my role. All right, good. So, एक जो सबसे important part होता है ना पूरा course करने का, वो ये होता है कि जो end output है वो एक अच्छी job है. तो अच्छी जॉब मिलना बहुत ही जरूरी है. सो व्हाट डू यू थिंक वाज द रोल ऑफ द प्लेसमेंट सेल इन द कॉलेज एंड हाउ डिड यू गेट बेनिफिट इन टर्म्स ऑफ योर इंटर्नशिप्स एंड मोस्ट इंपोर्टेंटली इन टर्म्स ऑफ योर प्लेसमेंट. ओके, सो व्हाट आई डिड वाज आई न्यू कि मेरा थर्ड ईयर आने वाला है एंड आई वाज इन माय सेकंड ईयर. सो आई अप्लाइड
for the placement cell. Hmm. And I got a position of the chief placement officer for the college. So for the whole year, what I did was I put a track ki kaise companies aati hain, communication kaise hota hai, how do you apply forward? Kyunki mujhe lagta tha ki third year mein mujhe bhi yahi cheez karni hai. और अभी मैं सीनियर्स को देख लूंगा तो मुझे ऑलरेडी आइडिया लग जाएगा, तो आई कुड प्रॉब्ली गेट अहेड ऑफ दैट रेस. तो फॉर द होल ईयर कैसे एचआर से बात करनी होती है, कैसे कम्युनिकेशन करना होता है, व्हाट आर दे लुकिंग फॉर, आप क्या प्रेजेंट कर रहे हो, चीजें कहां मैच नहीं कर रही हैं, क्योंकि जो भी एचआर आते हैं दे टेल जो रिस्पेक्टिव पर्सन होता है कि ये पर्सन मैच नहीं कर रहा क्योंकि इसमें ये चीजें नहीं है. सो ऑनेस्ट फीडबैक दे देते हैं. सो आपको पता चलता है कि अच्छा ये तो मेरे अंदर भी नहीं है, तो मैं नेक्स्ट ईयर से डेवलप करके फिर जाऊंगा तो मुझे ज्यादा अच्छे चांसेस है मिलने के. सो द होल ईयर आई वॉज डेडिकेटेड टू ट्राइंग टू रीच आउट टू एचआर ऑफ डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज. बिग फोर्स की अगर बात हो जाए तो आई इवन टॉक टू जेपी मॉर्गन एंड चेस की एक्स डायरेक्टर. आई हैड द चांस टू टॉक टू हर एंड शी गेव मी सो वैल्यूएबल इनसाइट्स की दीज आर द थिंग्स दैट आई लुक फॉरवर्ड टू. लोग ऐसे आते हैं, ये चीजें उनकी एक्सपेक्टेशन होती है, ये हमारी होती है, और फिर वो जब मैच नहीं करती तो फिर हायर नहीं होते. That happened. Plus, I went to a lot of ACCA events, जो ACCA करवाता है, where they set the ground straight कि आपने ACCA किया है, you should put your step forward like this कि आपने ये चीजें करी हैं, और वहाँ पे recruiters भी आते हैं, so they put their step forward कि हमें ये चीजें चाहिए. So when you're on the same page, you definitely can get placed. So for that matter, हमारा जो कॉलेज है, it has a placement cell, so which is actively working around the clock 24/7 to find awesome placements for you, whether it be in audit field, finance field, अगर आपको जाना है. Although finance में opportunities मिलना tough है, but the placement cell is onto it. Zadidi, plus we had this WhatsApp group on of our college, जहाँ पे जितने भी LinkedIn पे opportunities आती हैं, या फिर जितने भी alumni students हैं जिनको requirements हैं और they know things, they would just post कि हमें ये, जैसे IIM पे groups नहीं होते placement की, ये opening है, ये हमारी company है, तो ऐसे ही हमारे यहाँ भी वो WhatsApp groups बने हुए हैं और उसमें भी roles आते रहते हैं. तो you can set your expectations clear कि मुझे audit role चाहिए, मुझे ये चाहिए. You talk to your placement coordinator, you tell them कि, तो फिर they can tailor down their searches कि इस बच्चे को ये opportunity चाहिए, तो ऐसे. और if you know someone, let your what do you say, placement team know, they can reach out to them. Correct. And then build a connection and then try out things like that. All right. Okay, so now Suyash, you are working as an assistant manager at Cast24. Yes. So kaisa experience raha hai wo moving from college to now a job to a new city and working with actual professional people who are much older than you. I can sum up this answer in a pictorial manner. So if you have seen Shinshan, वो एक लिफ्ट में जा रहा होता है स्कूल बैग के साथ और बाकी सारे बड़े बड़े लोग लिफ्ट में जा रहे होते हैं ऊपर. सो दैट इज एग्जैक्टली हाउ आई फील. द एवरेज एज ऑफ अ पर्सन हु इज वर्किंग इन Cast24 इज एनीवेयर अराउंड 27 to 30. And I am 20 years old. Oh. So when I sit among my peers, it's like they are elder to me. So that is the first time that it hits me ki abhi it's been two. It's today is actually the second month of me working in Cast24. Abhi bhi mujhe hit hota hai ki mujhe job pe jana hai kal subah uth ke. So the experience is surreal. Everyone is very helpful. My manager is the best, I would say. He is very helpful. So I am in the business finance domain. There are approximately, I think, 18-19 people, जिसमें से 17 or 16 people are CA. I am the one ACCA. And then there's the super manager, जो हमारे सबसे senior manager है, he is from IIM Calcutta pass out. So there's, सब लोग बहुत अलग अलग जगह से आए हैं. Everyone brings a lot of experience to the table. Correct. कोई गुजरात से आया है, तो कोई जयपुर से आया है, तो कोई अलग अलग parts से आया है. Plus, हमारे जो मैनेजर है वो आई एम कलकत्ता से आए हैं, सो आई एम ऑलवेज ट्राइंग टू हैव अ कन्वर्सेशन विद हिम कि आप मुझे गाइड करो कि एमबीए कैसे करना है, ये सब चीजें कैसे करनी है. बट कॉर्पोरेट कल्चर इज वेरी न्यू, इट इज मतलब टाइम लगता है. सो आफ्टर माई इंटरव्यू गॉट डन एंड आई गॉट सिलेक्टेड, आई वॉज वेरी हैप्पी. तो दे सेंड, द बेस्ट पार्ट अबाउट ज्वाइनिंग अ कॉर्पोरेट इज कि जब आपको रुकवाते हैं, सो उन्होंने मुझे 10 days का होटल स्टे दिया था इन अ 4-star होटल. एंड आने जाने का खर्चा, इट वॉज अ फ्लाइट जो उन्होंने बुक करा के दी थी, कैब भी घर से एयरपोर्ट तक की उन्होंने करा के दी थी, फिर होटल तक की कैब उन्होंने करा के दी थी. एंड जो डेली का खाना था, दैट वी वर गिवन एन अलाउंस ऑफ कि यू स्पेंड 800 rupees फॉर योर मील फॉर अ होल डे एंड दैट इज ऑन अस एंड वी वुड रिकम्पनसेटेड. सो एवरीथिंग द कंपनी टेक्स केयर ऑफ यू, विच इज वेरी नाइस. सो द 10 days हमारी ओरिएंटेशन हुई, सो द एचआर सेट्स द ग्राउंड क्लियर कि ये सारी पॉलिसीज हैं, दिस इज व्हाट यू शुड बी एक्सपेक्टिंग अपॉन. इट ब्रेक्स डाउन योर, दे ब्रेक डाउन योर सीटीसी कि इतना आपको ये चीजें ऐसे ऐसे मिलेंगी, योर आईटी डिक्लेरेशन, योर टैक्स डिक्लेरेशन, ऑल ऑफ दैट थिंग्स.
प्लस जो पॉलिसीज है कंपनी की, क्या क्या चीजें नहीं करनी है, व्हाट इज द ड्रेसिंग सेंस, व्हाट इज द टाइम दैट यू शुड कम बाय, एंड वी अस बीइंग फ्रेशर्स, इट वाज लाइक अ बाइबल टू अस कि आपको यही चीजें फॉलो करनी है. पहली जॉब है, गलत नहीं कर सकते. 9:30 का टाइम है तो यू हैव टू कम बाय 9:20. उतने बजे पहुंचना लेट नहीं हो सकते. सो हम लोग तो 9:00 बजे पहुंचते थे 9:30 बजे की जॉब के लिए, बट अभी भी पहुंच रहे 9:00 बजे. अब इट्स 9:15, 9:20. अब तो इट्स लाइक 2 महीने हो गए, तो अब हैंग, यू नो द कंपनी इनसाइड आउट, अब अच्छे से पता चल जाता है. तो वो सारी चीजें हैं. बट इफ यू हैव अ फॉलो अप क्वेश्चन इसके अलावा, आई कैन आंसर एनी. सो हाउ इज इट लाइक वर्किंग विद पीपल हु आर मच ओल्डर देन यू, एंड डू यू थिंक यू हैव एन एज कि यार मैं छोटा हूँ और वो मेरे से बहुत बड़े हैं, तो किस तरह का एज है कि मे बी यू नो लर्निंग में एज है, या फिर 6 साल बाद में उनसे और ज्यादा अच्छा कर पाऊंगा बिकॉज मैं बहुत यंग हूं? आई थिंक यू शुड नेवर सी फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू कि 6 साल बाद में उनसे अच्छा कर पाऊंगा. माय एज वाज कि आई वाज स्मॉल एंड आई एम एक्टिंग द वे कि मैं स्मॉल हूँ. सो आई गो इन फ्रंट ऑफ देम एंड आई एम लाइक, सर मैं छोटा हूँ, मुझे आपसे ही सीखना है. तो यू टीच मी द बेसिक्स ऑफ द इंडस्ट्री, कैसी चीजें होती हैं, क्या क्या चीजें हैं. सो When they know कि आप छोटे हो and you are accepting the fact कि you are छोटे हो and सीखने के लिए आए और सीखने के लिए आए, तो that is something that they appreciate. And then so you won't believe it, I don't even know कि मुझे कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए. I don't call them sir at all, I call them भैया. I call everyone भैया over there कि भैया ये चीज नहीं आ रही, आप ये सिखा दो. So when you call them भैया, they're like अरे ये तो अपना भाई है, इसे बता देते हैं, इसे करा देते हैं. So they help me a lot and believe me, I ask the stupid of the stupidest questions that there can ever be, and they'll be like, वो मुझे डांट देते हैं कि तुझे दिख नहीं रहा है, ये सामने रखा हुआ है, तू ऐसी चीजें पूछ रहा है. But then they'll be like कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, आराम से कर. So it is very what do you say, bulky कि मतलब इतने सारे बड़े लोग काम कर रहे हैं and you are 2021 and आप जॉब कर रहे हो. The other day I met the CMO of the company. वो लोग तो ऐसे ही घूम रहे थे, मतलब फ्लोर पे वर्क कर रहे थे, एंड आई वेंट एंड आई इंट्रोड्यूस माय सेल्फ एंड आई सेड हाय सर, आई हैव जॉइंड यहां पे, आई एम 20, मैं ACCA किया है एंड दिस एंड दैट. सो दे वर लाइक कि तेरी इंटर्नशिप लगी है? मैं तो दे वर लाइक, उन्होंने मुझसे 2 बार कंफर्म किया कि मेरी इंटर्नशिप लगी है कि नहीं लगी है, बिकॉज आई एम 20, एंड दे वर सरप्राइज कि आई वाज वर्किंग एज एन एम्प्लॉई इन दैट कंपनी. सो दैट इज समथिंग, बट यू हैव टू प्रूव विद योर वर्क कि मतलब आपको दिखाना पड़ेगा कि आप 20 साल के हो, पर आप छोटे नहीं हो कि मतलब आप काम नहीं कर सकते. तो यू हैव टू सेट द ग्राउंड क्लियर कि नहीं, मैं छोटा जरूर हूं पर हाँ काम मैं भी कर दूंगा. तो वो चीज है, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. यस, तो आई एम स्टिल इन दैट प्रोसेस, टेकिंग द रोप्स फ्रॉम माय सीनियर्स, कैसे कैसे चीजें होती हैं, एंड होपफुली आई कैन ऑल्सो श्योर कि नहीं मैं काम कर सकता, बट हैविंग फन. यस, हैविंग फन. इन योर एंटायर ड्यूरेशन ऑफ 3 इयर्स यश, इतना ज्यादा तुमने बताया एक्सपोजर हुआ है, इतना ज्यादा पढ़ाई किया है. सो अब जब जॉब में ही तो गया है, तो क्या ट्रांसलेट हुआ है, क्या क्या चीजें यूज होती हैं, क्या क्या चीजें जो तुमने सीखी है वो यूज की जा रही है जॉब के अंदर? सो माई पेरेंट्स एंड माई टीचर्स ऑलवेज सेड दिस कि बुकिश लैंग्वेज अलग होती है, बट वेन यू स्टार्ट वर्किंग वो चीज एकदम अलग होती है, वहां पे स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़ता है. सो द बुकिश लैंग्वेज विल ओनली हेल्प यू टू लैंड अ जॉब देयर. उसके बाद से व्हाटएवर यू लर्न इज गोना बी फ्रॉम द स्टार्ट. करेक्ट. तो फर्स्ट डे everything is pretty much very new. The only thing that helped me from my curriculum, or the things that helped me through my curriculum and my internships, were all the soft skills. Because the thing that I feel is top notch requirement is the clarity and the communication that you present yourself. Agar aapka senior aapse puchta hai ki aapko ye kaam aata hai ki nahi aata hai, and you are flustering aur aap bata hi nahi pa rahe ho, to na wo samajh payega na aap bata paoge. So if your communication is clear and you tell them ki mujhe aata hai par bahut acche se nahi aata, ya fir yes or no, to he would be able to guide you much better ki चलो मैं तुम्हें करा देता हूँ. तो कम्युनिकेशन वॉज वन थिंग दैट वॉज द की विच आई लर्न फ्रॉम माई इंटर्नशिप्स एंड माई करिकुलम एंड ऑल ऑफ द इवेंट्स दैट आई पार्टिसिपेटेड इन. एंड एक्सेल इज समथिंग विच आई फॉल शॉर्ट ऑन माई इंटर्नशिप्स. सो आई वॉज नेवर इन टू सी ए आर्टिकलशिप. सो जितने भी वहां पर थे सब सीए थे, तो उन्होंने आर्टिकलशिप तो करी हुई है. एंड एक्सेल समथिंग फॉर देम इज लाइक आग बंद करके, ओके. सो द बेस्ट थिंग इज दे डोंट इवन मूव द माउस, वो सिर्फ कीबोर्ड से काम करता है. एंड आई वाज शॉक्ड कि आप कर क्या रहे हो. मैं माउस से हिला के होम पे जाता हूँ, इंसर्ट पे जाता हूँ, दे विल बी लाइक ऑल्ट HOI, ये रो ठीक हो गई, ये ऐसे ऐसे कर दिया, ये सारी चीजें कर दी. एंड इट टुक मी 1.5 मंथ, अभी भी मैं सीख रहा हूँ उनसे चीजें. सो अब नाउ आई एम दैट पॉइंट ऑफ टाइम कि मुझे कर्सर उठाने की जरूरत नहीं पड़ती, बट एक्सेल इज समथिंग दैट यू शुड. पता है 3 साल मुझे भी बोला गया था कि एक्सेल कर लो, एक्सेल कर लो, एंड आई वाज लाइक ठीक है अभी जरूरत नहीं है, बट अभी मुझे बहुत जरूरत पड़ रही है. एंड अभी आई हैव टू कवर अप, अब मैं यूट्यूब पे वीडियोस देख रहा हूँ एक्सेल के सीखने के लिए. तो एक्सेल, सॉफ्ट स्किल्स, एंड जस्ट बी जनरली प्रेजेंट की व्हाट्स गोइंग ऑन अराउंड यू इज समथिंग दैट आई वुड से हेल्प मी और इज हेल्पिंग मी
in Cars 24. But let's say if you did not have the chance to intern for 3 years in your college, how different do you think it क्या अलग होता? क्या तेरे लिए ज़्यादा intimidating होता? या फिर तुझे लगता है यार मैं कितनी बचकानी चीजें कर रहा हूँ जॉब में जाके, तो क्या उसने हेल्प करी और कितनी हेल्प करी? I would feel completely naked if I wouldn't have done my internships, because internships give you a sense of purpose. They tell you what to expect. तो अगर आपको पता ही नहीं है कि आपको एक्सपेक्ट क्या करना है, यू वुड मेस अप बिग टाइम. एंड कॉर्पोरेट इज समथिंग दैट यू कांट मेस अप. अगर आपने एक बार गलती कर दी तो फिर देयर इज अ वेरी लेस प्रोबेबिलिटी कि वो आपको दोबारा लेंगे या फिर कहीं आपको और चांसेस मिलेंगे, क्योंकि एवरीथिंग इज इंटरलिंक्ड. यू ज्वाइन द नेक्स्ट जॉब, वो कॉल करके पूछेगा आपसे मैनेजर से कि व्हाट इज अबाउट सुयश, क्या रिव्यूज एंड थिंग्स लाइक दैट. सो यू कांट मेस अप. सो जितना भी मुझे मेल गलत भेजनी थी वो मैंने इंटर्नशिप में भेज दी, एंड टचवुड अभी तो सारी मेल सही जा रही है. तो इंटर्नशिप्स गिव यू दैट अपॉर्चुनिटी टू मेस अप. जितनी गलतियां करनी है, जितना सीखना है कर लो. ऑल्दो आई एम वर्किंग इन अ स्टार्टअप, दे ऑल्सो गिव यू द चांस ऑफ मेसिंग अप, बट यू कांट मेस अप बिग टाइम बिकॉज इट्स अ यूनिकॉर्न दैट आई एम वर्किंग इन. एंड एनी जीरो दैट आई मिस ऑन टू वुड मीन a difference of crores. So I can't. So it's very time taking. So you would have to do very things very differently. So internships were my go-to. इतनी सारी internships करी, इतनी सारी गलतियाँ करी, तो अब वो चीजें याद आ जाती हैं वो गलती करने से पहले कि अच्छा वो चेक कर लेता हूँ एक बार भेजने से पहले. यहाँ पे ऐसा किया था, यहाँ पे ऐसा किया था, यहाँ पे ऐसा ना हो. और I would just bug my manager कि सर एक बार आप देख लो, भैया एक बार आप देख लो. तो that is. So I have seen you very very interactive in college and very active in college, even though you were doing ACCA. Yes. So मतलब व्हाट वाज योर पर्पस ऑफ डूइंग इट? डिड यू लाइक इट? वर यू डूइंग इट स्पेसिफिकली कि नहीं मुझे पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए करना है? और क्या क्या करा और क्या क्या सीखा उन इवेंट से? सर ये चीज तो मैं क्लास 11 से करता हुआ आ रहा हूँ. कोई भी प्रोग्राम अगर हो रहा है तो उस प्रोग्राम में मुझे होना है. सुयश हो गई होगा. हाँ, अगर कोई प्रोग्राम हो रहा है उसकी होस्टिंग मुझे करनी है या तो उसकी जो की चीज है वो मुझे ही करनी है. सो दैट इज दैट वाज अ चैलेंज जो आई डोंट नो मेरे सबकॉन्शियस में कब से है कि आई हैव टू डू इट. दिस समथिंग दैट हैव बीन आई थिंक ये मेरी मम्मी से आया, क्योंकि मेरी मम्मी भी पहले होस्टिंग करती थी एंड नाउ दैट हैव पास्ड ऑन टू मी. सो थैंक यू मम्मी फॉर दैट. बट द बेस्ट पार्ट इन होस्टिंग और बीइंग इन एनी इवेंट वाज कि मतलब सिर्फ शो अप करना है आपको इवेंट में. सो अ लिटिल बिट ऑफ कॉन्टेक्स्ट फॉर द व्यूअर्स जो सुन रहे हैं कि आई यूज टू होस्ट एवरी इवेंट दैट यूज टू हैपन इन जीसीईसी एंड माई ओनली रीजन वाज कि मेरा कम्युनिकेशन क्लियर हो जाए. सो आई थिंक ऑल ऑफ दिस इज इंटरलिंक. इफ योर कम्युनिकेशन इज क्लियर, हाफ ऑफ द बैटल इज वन राइट देयर. सो हाउ डू यू चैलेंज योर सेल्फ? आपने वन ऑन वन बात कर ली एंड यू सीम की एवरीथिंग इज ओके, बट वेन यू टॉक टू अ मास ऑफ क्राउड, तो दैट इज समथिंग जहां पे लोग फ्लस्टर कर जाते हैं. सो दैट इज समथिंग दैट आई ट्राई टू focus upon by participating in all of the events. मैं हर बार host करता था. I used to write every script with some helps of my juniors या फिर साथ वाले लोगों के साथ. And touchwood events अच्छे हुए हैं, communication skills अच्छी आई है. वो एक hesitation नहीं है कि crowd बैठा है सामने और अब मेरे हाथ पैर हिल रहे हैं ऐसे ऐसे, जो कि पहले होता था. बट जितने भी हमारे गेस्ट मेंटर्स आते थे, आई यूज़ टू मेक अ पॉइंट कि कोई भी गेस्ट मेंटर आया है तो सुयश वुड गो एंड इंट्रोड्यूस दैट मेंटर कि एंड बी ऑन द स्टेज. एनुअल फंक्शन हो, वैलिडिटरी सेरेमनी हो, कुछ भी हो, कि मतलब टीचर्स बोलना चाहिए कि मतलब होस्टिंग है तो सुयश को बुला लो. दैट वॉज माई मोटो एंड दैट इज उससे मुझे बहुत सारी हेल्प ये मिली कि जितने भी चीफ गेस्ट हमारे आते थे, दे यूज्ड टू नो कि अच्छा चीफ गेस्ट वुडंट नो द क्राउड बट दे वुड नो कि सामने कौन है स्टेज सामने कौन. तो आई वुड रीच आउट टू देम फिर अलग से. सो दैट वाज अनदर नेटवर्किंग पॉइंट वहां पे कि मैंने उनको अपना कार्ड दे दिया, मैं लिंक्डइन पे उनको रीच आउट कर लिया. और होस्ट को जनरली चीफ गेस्ट का नंबर दिया जाता है कि टू कोऑर्डिनेट कि आप कब आ रहे हो एंड थिंग्स लाइक दैट. सो आई हैव देयर पर्सनल कॉन्टैक्ट इन्फो नाउ. आई कैन जस्ट रीच आउट टू देम और आस्क फॉर अ फेवर और प्रॉब्ली बिल्ड अ बॉन्ड एंड दैट इज अनदर प्लस पॉइंट. सो आई टुक एवरीथिंग एज अ अपॉर्चुनिटी. मैंने इसीलिए एक पॉडकास्ट चैनल भी चालू किया था बीच में, जो अभी थोड़ा सा इनएक्टिव हो रखा है क्योंकि मेरी जॉब वॉब लग गई है. बट वो द एम वाज टू हेल्प स्टूडेंट्स. उसमें भी कम्युनिकेशन था, जस्ट टू बी वेरी क्लियर एंड कंसाइज. एंड आई वुड रियली लाइक टू से कि सबको जितने भी इवेंट्स है उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए. डोंट शाई अवे. क्या होगा, एक मैसअप हो जाएगा, एक गलती हो जाएगी, लोग हंस देंगे, लोग एक हफ्ते बाद भूल जा देंगे सारी चीजें. बट द जो चीज आप वहां से सीखोगे दैट वुड रिमेन विद यू फॉर अ लाइफ लॉन्ग ऑफ योर टाइम. So that is my takeaway from all of the hosting and all of the events that I participated in. But jitna makhan se tune bol diya ki main aise se karta tha, mujhe interest tha. It is very difficult for a lot of people. Matlab majority bachcho ke liye wahan pe stage pe khade hoke kuch bhi bolna ji ek baar to traumatizing hoga. So what do you think ki agar ek bachcha hai, college ka student hai and they want to really develop ki yaar main logo ke samne confidently bol saku, public speaking tagdi ho. So what do you think they should do? Initial steps kya hone chahiye?
आई वुड से मैंने क्लास 11 12 से ये सब करना चालू किया था. तो यू कांट जस्ट जंप ऑन टू द स्टेज एंड एनुअल फंक्शन होस्ट कर लिया, व्हिच इज अ वेरी बिग इवेंट. यू हैव टू स्टार्ट स्मॉल. कोई भी गेस्ट आया है टू टेक अ लेक्चर ऑफ योर क्लास, गो स्टार्ट विद देयर. दैट इज अ राइट प्लेस टू स्टार्ट विद, क्योंकि उसमें आपकी क्लास है, यू नो द फेसेस, सिमिलर फेसेस, सो आप फ्लस्टर नहीं करोगे. गो टेक दैट अपॉर्चुनिटी, इंट्रोड्यूस द मेंटर जो आए हुए हैं, एंड दैट कैन बी वन वे अबाउट इट. आपने तीन चार बात किया, फिर यू फील कॉन्फिडेंट कि यार ये तो मेरे दोस्त हैं, आई नो दीज पीपल. फिर कोई जैसे मेरा ACCA का बैच था, कोई BBA के बैच में आया, गो देयर. वहां पे भी यू वुड नो सम पीपल, बट यू वुड नॉट नो अ लॉट ऑफ पीपल. गो डू देयर. जब ऐसी चीजें हुई, देन यू कुड ट्राई छोटे छोटे इवेंट, इंडिपेंडेंस डे के इवेंट्स पे गो एंड होस्ट, और बाहर कोई इवेंट हो रहा है उस पर जाके गो एंड होस्ट. जब वहां पे कॉन्फिडेंस आ जाए तो यू कैन ट्राई फॉर अ बिगर प्लेटफॉर्म, फॉर एग्जांपल एनुअल फंक्शन हो गया, और डू अ पॉडकास्ट. आई डिड अ पॉडकास्ट, आई यूज्ड टू कॉल गेस्ट्स. हम लोग, मी एंड अजन यूज्ड टू टेक, हम लोग बस ऐसे बात करते रहते थे ऐसे. सो टॉक टू योर टीचर्स, डेवलप दैट स्किल, एंड वंस जब आप ये 6-7 बात कर रहे होगे ना, तो वो स्टार्टिंग का 30 seconds का वो एड्रेनलिन रश होता है, उसके बाद इट्स ऑल गॉन. सो दैट इज समथिंग दैट आई लव, एंड दैट इज आई वुड कंप्लीटली रिकमेंड एवरीवन कि गो टेक दैट रश, एंड दैट इज हाउ यू शुड गो अबाउट. स्टार्ट स्मॉल एंड देन धीरे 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 करते take करते टेक बिग स्टेप्स, एंड वंस आप फिर स्टेज, बड़े स्टेज को होस्ट करो. ऑलराइट, ओके, यस. सो सुयश, इन योर एकेडमिक जर्नी एट GCSE, यस, you have been very busy. Well, students are very busy as compared to the mentors, kyunki you have your college as well as you have to do internships, and fir padhna bhi hota hai, office ka bhi kaam hota hai. So how did you manage it, because your day would be very busy? Yeah, so a little bit of context, hamari classes hoti thi 9 baje se leke 12 baje tak, uske baad we were given the free call ki aap jaiye apne internships kariye. Correct. So sari internships hamari second half mein hoti thi. So a lot of internships that I have done are I used to try कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो इंटर्नशिप पे खत्म कर दूँ, जिससे फिर उसके बाद मेरे पास काम ना बचे. तो इफ माई इंटर्नशिप स्टार्ट फ्रॉम 1 o'clock टू 6 o'clock और 7 o'clock, आई ट्राई टू फिनिश ऑल ऑफ माई वर्क इन दैट गिवन अलॉटमेंट टाइम, एंड देन उसके बाद का जो टाइम होता है उसमें कहीं बाहर घूमने जाना है या थोड़ी बहुत पढ़ाई करनी है या वट एवर यू वॉन्ट टू डू, यू डू दैट. सो आई थिंक यू विल हैव टू मेक अ रूटीन और अ स्केड्यूल. कई और पता है इंटर्नशिप में ज्यादा काम भी नहीं होता, उनको पता है कि आप कॉलेज भी संभाल रहे हो, आप इंटर्नशिप भी कर रहे हो, तो दे वोंट बर्डन यू. आप 18 साल के हो, वो कितनी जिम्मेदारी दे देंगे आपको, सीखने की चीजें देंगे वो आपको खाली. सो आई थिंक 2-3 घंटे उन्होंने काम कराया, उसके बाद जो भी उन्होंने काम दिया मैं वो भी उसी समय कर लिया करता था. तो इफ यू आर फास्ट एट योर इंटर्नशिप, फॉर एग्जाम्पल क्यूबिट जो मेरी इंटर्नशिप थी, दैट वॉज अ वर्क फ्रॉम होम इंटर्नशिप, एंड मेरे ऑफिशियल ऑफर लेटर में लिखा था कि आई हैव टू वर्क 9 hours अ डे, बट आई यूज टू वर्क 3 hours अ डे, एंड उनको पता नहीं थी ये सारी चीजें, क्योंकि आई यूज टू कम्प्लीट ऑल ऑफ द वर्क दैट दे यूज टू गिव मी इन 2 hours, क्योंकि मैंने पहले वो सब चीजें सीखी हुई थी, एंड मैंने 3 घंटे में काम खत्म कर दिया. उसके बाद आई यूज टू गो चिल आउट, हैंग आउट, एंड फिर आगे थोड़ी बहुत पढ़ाई करने तो पढ़ाई कर ली, एंड द डे इज ओवर. सो यू विल हैव टू प्लान थिंग्स अकॉर्डिंगली. स्टार्टिंग में लगता है थोड़ा सा डोमिनेटिंग ऐसा वो होता है कि डरावना है कि मतलब दो चीजें, टाइम ही नहीं बचेगा, कुछ कर ही नहीं पाएंगे, बट 21 days it takes you to form a habit, and after 21 days that becomes your routine. फिर when you see all of your friends hanging out, you feel like कि हम कुछ अलग कर रहे हैं जो ये नहीं कर रहे हैं. Very true. वो they are wasting their second half of the time, घूम रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, and we are actually working towards the future. So that was the key thing that motivated me कि अभी थोड़ी मेहनत कर लेता हूँ, फिर बाद में थोड़ा सा मौज मस्ती होगी फिर. So Suyash, you have started your first job, but तेरे दिमाग में भी क्या चल रहा है? Long term, how do you plan your career? Because you are very passionate about finance. And how do you want to take forward your studies and your career? Sure, sir. So I take 2 views. One is the micro view and one is the macro view. The macro view is ki MBA karna hai aage chalke. That is something that I know ki haan mujhe MBA karna hai from a good college. That is the macro view that I've kept for myself ki 2-3 saal mein abhi usko touch karenge wahan pe. The micro view is for the year jo maine leke chala hai ki mujhe is saal kya achieve karna hai. So I have committed 12 papers. I really want to clear my AAA paper जो मैंने अभी दिया है. I'll be an ACCA affiliate, and अभी मेरे 32 months of practical experience have been completed and signed for. So I joined the college in October 21, and October 24 is when my college gets officially over. And hopefully, if I clear my paper, October 24 में I'll be a member, ACCA member. So that is a key moment where I plan to कि मतलब December में it'll be 6-8 months. जब मैंने कंपनी में काम करने लगा, देन आई विल आस्क फॉर अ प्रमोशन या समथिंग लाइक दैट कि अब मैं ACCA मेंबर हो गया हूं. तो क्योंकि आई जॉइन द कंपनी व्हेन आई वाज स्टिल एन ACCA फाइनलिस्ट, तो अब अफिलिएट भी बन गया और अब मेंबर भी हो गया हूं. तो दैट वुड बी माय वन पॉइंट ऑफ वो कि
मैंने ये चीज पढ़ी थी कहीं पे कि यू गेट ओनली वन और टू अपॉर्चुनिटीज इन योर करियर टू गेट अ रादर सिग्निफिकेंट प्रमोशन या फिर हाइक. वन इज व्हेन यू कंप्लीट योर एमबीए और या फिर कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है. तो सीए को वो ऑलरेडी बन के मिलती है क्योंकि वो सीए मेंबर ही बन के प्लेस होता है. हमारे टर्म्स में हम पहले अफिलियट बनते हैं, काम करने के साथ साथ फिर हम मेंबर बनते हैं. तो आई वुड पुट दैट टू यूज एंड देन आई प्लान टू वर्क इन कास्ट 24 अ क्वाइट गुड अमाउंट ऑफ टाइम कि मैं सब कुछ सीखूंगा. मतलब आफ्टर कास्ट 24 आई शुड नो द कार इंडस्ट्री बाय हार्ट के पता होना चाहिए कि ये चीजें होती हैं, इसमें ये दिक्कतें आप फेस करोगे, ये सारी चीजें होनी चाहिए. तो जब आई फील कि मतलब मुझे एफपीए ने अच्छे से आ गया है, बिजनेस फाइनेंस मैं समझता हूँ, तब आई वुड फील कि मतलब मैंने सीख लिया जो मुझे यहाँ से सीखना था. इफ दे गिव मी एनी बेटर अपॉर्चुनिटी आई लाइक टू स्टिक और अदरवाइज आई प्लान फॉर माई एमबीए और थिंग्स लाइक दैट. एंड फॉर दैट आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर जीमैट. अभी तो मैंने यही सोचा है. ऑलराइट, सो सुयश, ऑल द स्टूडेंट्स हु आर गोइंग टू जॉइन कॉलेज दिस ईयर, या तो फर्स्ट ईयर में बच्चा है या फिर अभी जॉइन करेगा, व्हाट डू यू थिंक वुड बी योर टिप्स एंड ट्रिक्स एंड गाइडेंस फॉर दोस किड्स कि अभी करियर शुरू कर रहे हो तो क्या चीज ध्यान रखनी है और कैसे अच्छा करियर बिल्ड हो सकता है? ऐसी कोई टिप्स और गाइडेंस तो नहीं है, मैं बस जो मैंने किया था मैं वो बता देता हूँ. मैंने क्या किया था कि मैंने हर चीज ना एक ब्रीफ प्लान कर ली थी मोटा मोटा कि मुझे 3 साल में क्या करना है, मुझे क्या एक्सपेक्ट करना है. सो आई हैड दिस लिस्ट वेयर आई हैव रिटन कि मुझे 3 साल में क्या करना है. एंड आई विल टेल यू वन थिंग, मैंने उस चीज में से बस एक चीज बची जो मैंने नहीं की, विच वॉज टू ऑर्गेनाइज अ टेडेक्स इन माई कॉलेज, जिसके लिए मैंने बहुत ट्राई करा था पर वो हो नहीं पाया ड्यू टू सम रीजंस. सो होपफुली वो भी अभी हम करवाएंगे डेफिनेटली. बट प्रिपेयर अ लिस्ट दैट आपको क्या अचीव करना है. मुझे हमेशा से एक पॉडकास्ट करना था, मैंने पॉडकास्ट किया. मुझे एक इंटरनेशनल इंटर्नशिप करनी थी, हमेशा से मैंने वो करी. सो आई वुड से मेक अ बकेट लिस्ट फॉर योर 3 इयर्स एंड ट्राई टू अचीव दैट सेमेस्टर बाय सेमेस्टर कि इस सेमेस्टर में मैं ये चीजों पर फोकस करूंगा एंड बिल्ड स्किल्स. सो बेसिक पता है हर कोई कहता है कि ये सर्टिफिकेशन कर लो ये कर लो, पर किसी को मिलती नहीं है जब वो एक्चुअली होती है. तो बिल्ड एक्सेल और जो भी आप करो ना, हैव अ रिकॉर्ड कि आपने ये किया है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू शुड, आपको खुद ही को प्रमोट करना पड़ेगा, कोई आपको आगे प्रमोट नहीं करेगा. तो यू, दैट इज हाउ आई यूज लिंक्डइन. आई यूज लिंक्डइन एज माय पोर्टफोलियो एंड आई वुड रिकमेंड एवरीवन टू डू द सेम कि वॉट एवर यू आर डूइंग कीप अपडेटिंग द ऑडियंस. दैट वुड अपडेट द ऑडियंस प्लस इट वुड एक्ट एज योर पोर्टफोलियो. कोई भी एचआर आपकी प्रोफाइल चेक करेगा, वो देखेगा कि आपने सेमेस्टर बाय सेमेस्टर ग्रोथ करी है एंड दैट इज वेर यू विन द बैटल. सो प्लान ऑल ऑफ योर 3 इयर्स. इंटर्नशिप प्लान करो इफ यू नो कि नीश क्या पकड़नी है, वेल एंड गुड. नहीं पता है तो 6 महीने में 1 साल में फिगर आउट करो एंड देन जैसा मैंने किया था फिगर आउट करके फिर वैसे करो. एंड टेक इट इजी, मतलब इट इज नॉट ऑल अबाउट अकेडमिक्स एंड इंटर्नशिप. सर ने कहा जरूर है कि मैंने बहुत सारा अकेडमिक्स इंटर्नशिप किया है, बट आई नो मैं मतलब भर का पास होने का पड़ता था एंड मम्मी मुझे डांटती थी कि तुझे 50 नंबर क्यों लेके आना है. एंड आई वॉज लाइक दिस इज गए वो 10th और 12th के जमाने, दिस इज ACC क्वालिफिकेशन का मुझे मिलेगा, उसमें परसेंटेज नहीं लिखा होगा. तो जब तक तुम पास हो रहे हो एंड यू आर मेंटेनिंग अ डिसेंट CGPA इन कॉलेज, एंजॉय योर लाइफ. कॉलेज लाइफ इज सपोज टू बी फन. गो हैंग आउट विद योर फ्रेंड्स. द मिस्टेक दैट आई डिड वाज कि थोड़ा ज्यादा इंटर्नशिप साइड फोकस हो गया था मेरा. हम लोग उतना चिल नहीं कर पाए. तो यू गेट, यही 3 साल में जिंदगी बनानी भी है और एंजॉय भी करना है. तो दोनों चीजों को हाथ में लेके चलना है एंड जस्ट प्री प्लान थिंग्स कि एक सैटरडे हमने डिवोट कर दिया टू अपस्किलिंग ourselves और संडे को हमने चिल कर लिया. Well, which I think is very well planned. Yeah. So, Suyash, I think what you have been able to do in your college and what you have been able to do now, it's very incredible. And there will be a lot of people in the audience who are listening to us who would want to connect with you. So, how can they connect with you? What are the options? I think LinkedIn is the best platform to reach out to me. Suyash Garg, that is my name. And you can type it down on LinkedIn. आपको वहां पर दिख जाएगा GCEC के उसके अंदर एंड दैट इज हाउ यू कैन रीच आउट टू मी. वरना आप प्रमोट कर देना थोड़ा मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन में. यू कैन पुट माय लिंक्डइन आईडी. दैट इज हाउ पीपल कैन रीच आउट टू मी. ऑलराइट, यस, गुड. इट वाज लवली हैविंग यू. थैंक यू सो मच सर. एंड यू कमिंग एंड शेयरिंग योर थॉट्स फ्रॉम बीइंग अ स्टूडेंट विद अस टू नाउ अ वर्किंग प्रोफेशनल. सो थैंक यू सो मच सुयश. थैंक यू फॉर बीइंग हियर एंड वी वुड बी कमिंग अप विद मोर इनसाइटफुल पॉडकास्ट. सो स्टे कनेक्टेड एंड सब्सक्राइब टू GCC ग्लोबल YouTube चैनल.